हेलो दोस्तों, ये देखिए मेरे हाथ में क्या है। ये दोस्तों बोया की मैंने माइक मंगाई थी, बोया बाई यामन। तो दोस्तों ये ओमनी डायरेक्शनल लेवेरियम माइक्रोफोन कैप में। तो दोस्तों ये बोया का माइक है जो कि 20 मीटर इसकी ऑडियो केबल है और 400 सेंटीमीटर का ये है। और इसको ऑडियो जैक है वो जो 3.5 mm का। तो दोस्तों चलिए इसको ओपन करते हैं कि इसकी क्या क्या वो है। ठीक, देखिए दोस्तों ये कुछ इस टाइप से आया है, ये देखिए। और आपको दिखाते हैं कुछ इसमें ये बुकें आई हैं। तो देखिए इसमें बोया या मोय। तो दोस्तों चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं। देखिए तो देखिए इस टाइप से आया हुआ है और इसे अब ओपन करके आपको दिखाते हैं। ये देखिए कुछ है, सिलिका सेल थ्रो अवे डू नॉट ईट। दोस्तों इसमें कुछ है, अब मुझे खोल के देखना पड़ेगा। और ये चीज़ आया है देखिए, और ये रहा। ठीक, और ये थैली हो गई। तो दोस्तों इसमें इसमें क्या चीज़ है आपको दिखाते हैं अभी। तो दोस्तों इसमें देखिए ये रुई है और ये केबल आया है देखिए, जिसमें कि आप इसे साउंड वगैरह में भी लगा के, जैसे डीजे का उसमें भी कर सकते हैं। ये क्लिप आई है और ये एक बैटरी है। ठीक दोस्तों, इसको रख देते हैं और इसमें क्या है देखते हैं। तो दोस्तों इसमें कुछ दाने दाने हैं जो कि समझ में नहीं आ रहा है क्या चीज़ है, इसके बारे में हम बाद में बताते हैं। तो दोस्तों ये मेरा माइक रहा, और जो कि मैंने ब्लॉग और टेक्निकल वीडियोस बनाता हूँ उसी के लिए है। तो चलिए मिलते हैं, इसको यूज करता हूँ अब कि कैसा इसका वो है, वॉइस कैसा है, कैसा ये पिकअप करता है। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।